इशफाक बाबा के अकबाल जितना मिल जाए कबूल कर लेना चाहिए हो सकता है ये भी हमारी अवकात से ज्यादा हो हम तो गुनहगार बंदे हैं उसका फजल तो हर वक्त हमारे ऐब छुपाता है जिस छांव से इज्जत नफ़ जख्मी हो उस छांव से धूप बेहतर है कोशिश करें और मरने से कबल ही अल्लाह के प्यारे हो जाएं। एक दिन हम सब एक दूसरे को यह सोचकर खो देंगे कि जब वो याद नहीं करता तो मैं उसे क्यों याद करूं? जिंदगी आखिर रुला ही देती है फिर चाहे हम अपने माँ बाप के कितने ही लाडले क्यों ना हों। कुछ लोग इस्लाम को गाली देना चाहते हैं मगर डर या अवी दबाव की वजह से ऐसा नहीं कर पाते वो मौलवी को गाली देकर अपनी भड़ास निकाल लेते हैं मैंने पूछा बाबा जी हसद क्या है बोले रब की तकसीम से अख्तिलाफ रखना बाबा जी कहते हैं पुत्र दर्द वो होता है जो हमें दूसरों को तकलीफ में देखकर महसूस हो वरना अपना दर्द तो जानवरों को भी महसूस होता है जरूरत से ज्यादा अच्छे बनोगे तो जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल किए जाओगे लफ्जों के दांत नहीं होते मगर ये काट लेते हैं जब इंसान अंदर से मर जाता है तो हद से ज्यादा खुश अखलाक बन जाता है वो दीन किसी को क्या नुकसान पहुंचाएगा जिसमें रास्ते से पत्थर हटाने पर भी सवाब मिलता हो